नमस्कार, आप देख रहे हो हमारा फनी वीडियो चैनल। तो आज दोस्तों हम एक ऐसा चीज़ बनाएंगे जो आप इस वीडियो में देखेंगे, वो भी एक माचिस के डिब्बे से हेलीकॉप्टर बनाएंगे। और दोस्तों देखिए इस वीडियो में कैसे बनती है। तो दोस्तों हमारे चैनल पर पहले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, और आगे से आगे शेयर करें। तो प्लीज़ दोस्तों देखते हैं इस